अगर आप अपनी सेहत सुधारना चाहते हैं तो कच्ची हल्दी आपके लिए सोने का टिकट है। कच्ची हल्दी सिर्फ मसाला नहीं है, ये फायदों का खजाना है। पहला, ये आपकी इम्यूनिटी के लिए बहुत अच्छी है। करक्यूमिन से भरपूर ये आपको जुकाम से बचाती है। दूसरा, ये एक नेचुरल एंटी इंफ्लेमेटरी है, जोड़ों के दर्द को कहो बाय बाय। तीसरा, ये पाचन में मदद करती है, हल्का और कम फूला हुआ महसूस करो। चौथा, ये आपकी त्वचा के लिए जबरदस्त है, अंदर से चमको। और पांचवा, ये दिमाग की सेहत के लिए अच्छी है, अपने दिमाग को तेज और फोकस्ड रखो। तो अगली बार जब आप इस सुनहरी जड़ को देखें, याद रखें, ये सिर्फ खाना नहीं, दवा है।